दोस्तों आप लोगों ने अक्सर ट्रेन में कभी ना कभी तो सफ़र किया ही होगा और रास्ते में कई सारे छोटे बड़े स्टेशन आते हैं और आप लोगों ने स्टेशन पर लिखा देखा होगा दिल्ली जंक्शन, कानपुर सेंट्रल, जयपुर टर्मिनल। इन तीनों का क्या मतलब होता है? दोस्तों जंक्शन स्टेशन वह कैटेगरी होती है जहां पर दो या दो से अधिक ट्रेनों के लिए रूट निकलते हैं और एक साथ दो ट्रेनें आ जा सकती हैं और आगे जाकर दूसरे स्टेशन पर जाकर मिलती हैं। उसे जंक्शन स्टेशन कहा जाता है। टर्मिनल स्टेशन उस स्टेशन को कहा जाता है जिसके आगे कोई रेलवे लाइन नहीं होती। टर्मिनल स्टेशन क्षेत्रफल में भी छोटा होता है। सेंट्रल स्टेशन उस स्टेशन को कहा जाता है जो शहर का सबसे पुराना स्टेशन और महत्वपूर्ण भी होता है। यहाँ पर बाकी स्टेशनों के मुकाबले ज़्यादा सेवाएं और बड़े क्षेत्र में फैला होता है। यहाँ पर देश के कई शहरों से ट्रेनें आती जाती हैं और ऐसी ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें।